टीवीएस राइडर का हैंडल प्लेसर कैसे डालते हैं, एक बार जरूर देखें इस वीडियो को। सबसे पहले नीचे का ब्लेसर जो रहता है उसको निकालते हैं। देखो कैसे निकालते हैं। देखो इसको निकालने के बाद बाहर निकाल देना, ठीक है। खूब बढ़िया क्लीन कर लेना है और उसको लगा देना, ठीक है। पहले वाशर को लगाना है, अब नीचे का ब्लेसर लगाना, ठीक है। पहले चेक कर लेना है कौन सा लगेगा उसमें। देखो यही लगेगा, ठीक है। एक पुराना ब्लेसर जो हमने निकाला उसको डालना है, ठीक है। उसको देख पाइप लेना, ठीक है। पाइप लेने के बाद उसको मारना है। देखो किस तरह, ठीक है। बस हो गया। अब इसको निकालते कैसे है, देखो नट लेना है, ठीक है। टाइट करना है, ठीक है। देखो फंस गया, ठीक है। फंसने के बाद इसको फंसा लेना है। उसके बाद जिस तरह खोल हम लोग निकाला था पुराना पहले था उसी तरह इसको भी निकालना है एक बार ऐसा, ठीक है। देखो निकलेगा, ठीक है। अब इस नट को खोलना है। देखो पुराना ब्लेसर निकल गया। खूब अच्छा से क्लीन करना है, ठीक है। फिटिंग हो गया है नीचे का ब्लेसर। चलो ऊपर का ब्लेसर फिटिंग करते हैं, ठीक है। ध्यान से देखना ऊपर का ब्लेसर कैसे फिटिंग करते हैं, ठीक है। अब इसको नाप लेते हैं पहले। चलो अब लगाते हैं, ठीक है। नॉर्मली इस तरह टाइट लगाना है, ठीक है। चारों तरफ से मारना, ठीक है, एक तरफ से नहीं। अब पुराना ब्लेसर लेकर, ठीक है, जो निकाले थे हमने ब्लेसर को, उसको उसी पर रखकर फिर बैठाना है, ठीक है। देखो किस तरह मारते हैं। इस तरह मारने के बाद, ठीक है, नॉर्मली बैठ जाएगा, ठीक है। चारों तरफ से मारना, ठीक है। अब इसको निकालते हैं, ठीक है। देखना अभी निकालेंगे। अब इसका निकालते कैसे हैं, देखो इसमें लगाना इस तरह, बंद और निकल जाएगा, ठीक है। अब इसको क्लीन कर देना, ठीक है। अब नीचे का ब्रेसर लगाते हैं, ठीक है। ध्यान से देखना, जिस तरह ऊपर का बैठा है उसी तरह नीचे बैठेगा, ठीक है। पुराना ब्लेसर को लेकर मारना, ठीक है, नीचे से। देखो आराम से मारना, ठीक है। अब ग्रीस कैसे लगाते हैं, ध्यान से देखें।
अब छर्रा को लगाना, ठीक है। ग्रीस लग गया ना, ध्यान से देखना छर्रा किस तरह फिटिंग किया जा रहा है, ठीक है। छर्रे को फिटिंग अच्छी तरह से करना, ठीक है। इक्कीस से 21 को लगता है, ठीक है। ध्यान से देखना, 21 छर्रा लगेगा, ठीक है। किसी भी बाइक में अब ऊपर का लगाते हैं, ठीक है। ग्रीस ध्यान से देखना किस तरह लगाया जा रहा है, इसी तरह आप भी लगा सकते हैं। ग्रीस को, ठीक है, कम लगाना, ठीक है। ज़्यादा लगेगा तो हैंडल में नीचे पर दिखता है, ठीक है। इस हिसाब से लगाना। अब नीचे की तरफ लगा दिया जाना, ठीक है। ध्यान से देखना, नीचे चारों तरफ लगा देना, जो हमने ब्रेक ठोका था नीचे से। तो ऊपर का छर्रा लगाते हैं, ठीक है। ध्यान से देखना। देखो छर्रा फिटिंग होगा, ठीक है। नॉर्मली इसी तरह आप कर सकते हैं, ठीक है। कैसे ग्रीस को लगाते हैं, ध्यान से देखना। अब हैंडल का नीचे का जो जो हमने फिटिंग किया था उसको निकाल के ऊपर लगाते हैं, ठीक है। ध्यान से देखना। नट को पहले सबसे बढ़िया से चेक कर लेना चाहिए, ठीक। कौन नीचे है कौन ऊपर लगेगा, ठीक है। जो सबसे चौड़ा वाला रहेगा वो सबसे नीचे रहेगा, ठीक है। और जो थोड़ा सा जगह रहेगा टाइट करने में नट जो लगाया जाएगा, ठीक है, वो ऊपर रहेगा, ठीक है। इस जो हमने
वो लगाया था, ठीक है, इसको ध्यान से देखना किस तरह लगाया था। यह नीचे आएगा, ठीक है, जो नीचे था वो ऊपर रहेगा, ठीक है, ध्यान से देखना कैसे टाइट करते हैं। चलो टाइट कर लेना, ठीक है, ध्यान से लेना, इसी तरह लगेगा, ठीक है। और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना, ठीक है।